person sitting next to you, give a very nice, strong, firm high five to that person and say, you have a millionaire mind. Say that. The person sitting next to you, give them yes and say that you have a millionaire mind. Lovely, lovely. It's good to see all those smiling faces here in the audience. And moving ahead, moving ahead. I'm delighted to introduce this fireside chat with our next speaker who specializes in leading multifunctional teams and establishing best user experience practices and processes in the organizations. He has built robust monetizable products for biggest internet companies in India and has great experience in handling the large global platforms across the globe. Ladies and gentlemen, I'm talking about the man behind the digital transformation for Adani Group, Mr. Nitin Sethi. And sir, I would like to welcome you on the stage. Please give him a round of applause. And along with him, I would like to welcome Mr. Sumit Srivastava, who will be moderating this chat with him, which will make it definitely a fireside chat. So welcome both of our esteemed speakers and guests on the stage. Thank you, sir. I'm happy to be here again. और मेरे साथ है नितिन सेठी और तब मैं बातचीत कर रहा था तो बहुत सारे लोग जो यहाँ बैठे थे वो कह रहे थे कि बड़ा नेचुरल बातचीत की आपने और मैं उस वक्त लोग जो बोल रहे थे उनको ये बोल रहा था कि मेरे जो गुरु हैं इस मामले में वो अभी फायर चैट चैट में मेरे साथ आएंगे सो नेचुरल डिस्कशन क्या होता है अभी पता चलेगा हम लोगों को तो एक चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ कि जैसे मैं उस वक्त भी बोल रहा था कि एक होता है एंटरप्रेन्योर और एक होता है इंटरप्रेन्योर राइट ये जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियाँ चल रही हैं स्टार्टअप चल रहे हैं वो फाउंडर्स नहीं चला रहे उसको वो इंटरप्रेन्योर चला रहे हैं और नितिन भाई हैं इन्होंने कई ब्रांड्स बनाए अपनी लाइफ में एंड आई एम फॉर्चुनेट दैट आई नो यू पर्सनली क्विकर नौकरी यात्रा इंडिगो को पूरी तरह से रिवाइव करना डिजिटलाइज करना इन्होंने पूरी तरह से किया और जैसा इन्होंने बताया अभी कि अडानी लैब को ज़ीरो से शुरू करके और मैंने देखा कि जब ये इन ऑफिस इनको मिला तो अकेले बैठे थे और आज मेरे ख्याल से 500 पीपल विद इन वन ईयर 17 मंथ्स राइट या ओके सो जर्नी कैसी रही पहली चीज़ तो ये कि देखा जाए एक तरीके से तो यू आर वर्किंग विद अडानी ग्रुप एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम बट यू हैव क्रिएटेड एवरीथिंग फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे राइट और दूसरी चीज़ ये समझना चाह रहा हूँ मैं कि जब आप एक कंपनी के लिए काम करते हैं और आप इक्वली इन्वॉल्व हैं आई मीन ही इज़ आई कैन प्राउडली से ही इज़ वन ऑफ द फर्स्ट स्टेक होल्डर्स एंड इन्वेस्टर्स इन स्टार्टअप चौपाल इज वेल तो जब आप ये इक्वली स्टार्टअप के दुनिया में भी इन्वॉल्व हैं यू आर हियर यू आर गोइंग टू डिस्कस विद एंड हेल्प सो मेनी ऑफ फाउंडर्स बडिंग एंटरप्रेन्योर्स तो ये हाउ डू यू मैनेज टू डू दैट एंड हाउ दिस जर्नी हैज बीन सो फार तो अब दो घंटे मुझे बोलना है हो गया ओके फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू गाइस थैंक्स फॉर हैविंग मी हियर एंड आई विल स्टार्ट विद व्हाई आई गेव द फर्स्ट चेक सुमित सेड दैट आई गेव हिम द फर्स्ट चेक सो व्हेन सुमित केम एंड मेट मी इन अ रेनी डे आई डिडंट नो एनी बैकग्राउंड अबाउट हिम ही केम शेयर एन आइडिया एंड दैट्स व्हेन आई गेव अ चेक And in my journey, what I figured out that you bet on people and you don't bet on ideas. So that's the first take. So always bet on people. And you are seeing where the startup shop has started. And now I think 35 startups got incubated. And this. Incubated more than 200. So we have 35, more than 35 in Anand portfolio. I apologize. 35 in portfolio and 200 incubated. Yeah. Now, just raise of hands, and I know that it's a post-lunch session. So, Adani Group ke baare mein, jisne 4 mahine mein kaafi kuch suna hai. Stock mein paise bane? Jinke 4 mahine mein stock mein paise bane, raise of hands. Yaar, banne chahiye the 4 mahine mein to paise. So guys, अदानी डिजिटल लैब्स सो अदानी ग्रुप यू नो जब आप देखते हो तो देखते हो बिगेस्ट कोल प्लेयर बिगेस्ट माइन बिगेस्ट इलेक्ट्रिसिटी पर्सन पोर्ट्स
airports. Do you know that they are the biggest B2C player? How many of you have any idea that Adani into B2C? Raise of hands. B2C businesses. You know who's India's largest airport operator? 7 airports we operate. 85 million log hamare airport se travel karte hain. With Navi Mumbai, that number will be 120 million. That means 40% of travel ecosystem. And agar aap Delhi se Mumbai jaate ho, to kitni flight options hain? Vistara hai, Indigo hai, Spice hai, Air India hai, Gobi tha, Akasa hai. Airport options kitne hain? How many airport options if you are taking a flight from Ahmedabad to Delhi? Only one, right? Monopolistic. And traditionally, Hindustan mein aapne kisi airport operator ko customer se baat karte dekha hai? Aap airport operator pe sirf scan karte ho aur uske baad koi conversation nahi hoti. Ya to airline customer ko own karti hai, ya cab operator own karta hai, ya concessioner own karta hai. And that's what Adani Digital Labs is trying to do with Adani One. So one request, try and download Adani One and give the feedback after the session when I'm around. अच्छा चलो अभी अदानी की बात हमने छेड़ दिया तो मैं पूछ लेता हूँ। अभी आपने एक क्वेश्चन भी पूछ लिया कि 4-5 महीने में कौन से लोग जानते हैं। मैं थोड़ा स्पेसिफिक में जाके एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ कि अभी आप लोग ना जब अदानी डिजिटल ऐप ने चालू किया था तब अच्छा टाइम चल रहा था। अभी भी चल रहा है। हाँ, अच्छा ही चलेगा। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अच्छा टाइम, बहुत पीक पे सब कुछ था, ही वॉज द यू नो। लेकिन अभी अचानक ऐसा हुआ, प्रोजेक्ट पर आपने काम करना शुरू किया, बजट अलाइन हुआ होगा, सारी चीज़ें हुई होगी और अचानक ये हुआ। और क्या हुआ, किसकी बात कर रहा हूँ? आप लोगों को पता ही है जो हिंडनबर्ग का हुआ था, सबको पता है, उसकी बात कर रहा हूँ मैं। ये अचानक हुआ, उस समय क्या सिनेरियो हुआ होगा इंटरनली? कैसे आप लोगों ने उस समय को, क्योंकि अप्स एंड डाउन्स जितने भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, यानी कल चेक कोई इन्वेस्टर साइन करने वाला, किसी वजह से डील नहीं हो पाती और एकदम से जीरो, सारी प्लानिंग जीरो। आपने अगले दो सालों की प्लानिंग की होगी, सब कुछ किया होगा एज एन एंटरप्रेन्योर, आपकी टीम बना ली 500 लोगों की, अब पता चला कि बजट भी अलाउड है, अप्रूव्ड है, अब ये हो गया। उस समय सिनेरियो क्या था, कैसे इमोशनली स्टेबल रहे, ये सारी चीज़ें इफ यू कैन टॉक ऑन अ सीरियस नोट विद एवरीवन। सो गाइस, फर्स्ट इट्स माय पर्सनल व्यू, तो ट्विटर पे मत डालना। सो यार, टर्बुलेंस टाइम, राइट? वी डिडंट एक्सपेक्टेड दिस टू हैपन, इट हैपेंड ऑल ऑफ सडन। एलिगेशन हैपेंड, शॉर्ट सेलर सोल्ड द स्टॉक्स, सडनली मार्केट रिएक्टेड और बहती गंगा में लोगों ने हाथ धोए, बट फंडामेंटल्स डिडंट चेंज। सो फॉर अस, व्हेन यू गो डाउन, यू टेक्स टाइम टू कम अप। इट्स वेरी डिफिकल्ट टू क्लाइम अप बिकॉज इट टेक्स टाइम, एंड फॉलिंग इज वेरी इजी। सो जब आप अंदर होते हो तो आपको हीट और लोड दोनों बहुत ज़्यादा लगता है। लोगों को लगता है यार कि अदानी का चीफ डिजिटल ऑफिसर बहुत मज़े आते होंगे, तो आते हैं मज़े, बट दोनों तरफ से आते हैं, राइट? उतना ही हैवी लिफ्टिंग भी करना पड़ता है। सो इट वॉज नॉट ईजी, डेफिनेटली नॉट ईजी, बट आई थिंक इट टॉट अस ग्रेट लेसन्स, पर्सनली एंड प्रोफेशनली बोथ। तो अब थोड़ा ज़्यादा वाइजर हूँ मैं और संभल के चलते हैं, बिकॉज डिजिटली इज़ वेरी ईजी टू स्केल, बट देन इज़ वेरी डिफिकल्ट टू कंसॉलिडेट एंड गेट बैक। सो एक्चुअली मेरा क्वेश्चन और थोड़ा फाउंडर्स के लिए, देखो अभी जो आपने बोला ना, ये कहीं ना कहीं थ्योरेटिकल बात आपने की जो सब जानते हैं, राइट? बट एक इंसान वहाँ पे रह के उसने फील किया उस चीज़ को और उसको झेला, कभी ऐसा हुआ कि आप फ्रस्ट्रेटेड हो गए, ऐसा लगा कि बिल्कुल होपलेस हो गए कि यार ये एक कंपनी, बड़ी कंपनी में चीज़ों को सेट किया, उसके बाद दूसरी कंपनी में आया, चीज़ें अभी दुनिया बदलने वाली थी और तब तक ये हो गया, तो एक ह्यूमन बींग का क्या होता है उस टाइम में? तो मैं चाहता हूँ ना कि प्रैक्टिकली कैसे वाट लगी थी उसकी बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि ये थ्योरेटिकली तो है ही कि भाई अपने उठना पड़ता है, गिरे तूफानों में लड़ना पड़ता है, खड़े होना पड़ता है, दैट एवरीवन नोज। एक ह्यूमन बींग जब वहाँ पे है तो वो कैसे झेल रहा है उस चीज़ को, क्योंकि हमें बाहर से लगता है जैसे आपने बोला कि जो भी यूनिकॉर्न के फाउंडर्स हैं, आप जैसे लोग जो चीज़ें क्रिएट कर रहे हैं, वो उनकी लाइफ क्या सॉर्टेड है, ऐसा बाहर से लोगों को लगता है। वही मैं पहले भी बोल रहा था सबको। नहीं तो यार, लोग बनते हैं फाउंडर एक तो टाइटल के लिए, और लोगों को लगता है कि बहुत जल्दी पैसे बन जाएंगे, तो अगर
यू नो सूरत में इतना बिजनेस एक्यूमेंस ज़्यादा है, तो है तो धंधा ही, तो यू नो डोंट स्टार्ट योर बिजनेस जस्ट फॉर द टाइटल और द फंडिंग. बट बहुत कम लोग होते हैं जो क्राइसिस देखते हैं, झेलते हैं और हैंडल कर लेते हैं. इंडिगो में मैंने कोविड देखा, कोविड आप सबके लिए भी हुआ, सबके लिए हुआ कोविड, राइट? हिंडनबर्ग कितने लोगों के लिए हुआ? आप में से कितने लोगों को हिंडनबर्ग इफेक्ट हुआ? सुशील को हुआ, बट ऊपर भी आ गए बॉस. सो आई थिंक थ्योरेटिकल नहीं है, कोर्स करेक्शन तो देख बॉस करना पड़ता है, राइट? सो आज फंडिंग विंटर है, आपको टर्म शीट साइन हुई है, सडनली बोलता है इन्वेस्टर की नहीं करता साइन, आज वैल्यूएशन रिवाइज कर दे, राइट? तो नाउ यू टेक इट ऑन योर ईगो की नहीं करता रिवैल्यूएशन रिवाइज, वर्सेस है कि यार तू यू डू व्हाट इज रिक्वायर्ड एट दैट टाइम, यू टेक अ अंडरकट वैल्यू चेक, राइट? राइट, राइट. सो वो तो करना पड़ता है. एंड अगला सवाल मैं पूछ लेता हूँ फिर इस पे कि अडानी में यू आर वर्किंग एंड डेफिनेटली जो भी चेक साइज होगा आपका और वो सारी चीज़ें हैं, मतलब सैलरी की बात कर रहा है, सैलरी वो अच्छा ही है, लेकिन जब वो सब सॉर्टेड चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, यू आर बिल्डिंग समथिंग, यू आर वर्किंग क्लोजली विद गौतम अडानी, एंड पैसे वैसे के हिसाब से सब सॉर्टेड चल रहा है, फिर स्टार्टअप की दुनिया में इतने इन्वेस्ट किए हैं आपने, स्टार्टअप में ये किया वो किया, ये क्यों करते हो? What do you see? नहीं नहीं, what do you see? What potential do you see? So why I am asking this question? एक बहुत हम दो दिनों से बात कर रहे हैं, बहुत सारे यहाँ पे लोग potential investors बैठे होंगे, सूरत में बहुत सारे business owners हैं जो stock में पैसे लगाते हैं, हर जगह पैसे लगाते हैं, but हम कल परसों से ही बात करें, पहले से ही बात करें कि startup एक नया asset class है जहाँ invest करना होता है, but बहुत लोगों को understanding नहीं है उसमें, इसलिए वो नहीं लगाते, उससे बेहतर सोचते हैं कि म्यूचुअल फंड में लगा लें, इस पर लगा लें. आप अच्छी तरह से अडानी में काम कर रहे हैं, पैसे वैसे सब ठीक है, आप चाहें तो उसको FD में लगाएं, प्रॉपर्टी खरीदें, स्टार्टअप्स में आप लगा रहे हो ना, तो मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ कि वो पोटेंशियल जो लोग बैठे हैं यहाँ पे उनको समझ में आए कि स्टार्टअप्स कैसे नए एसेट क्लास की तरह निकल के आए हैं, राइट? दिस इज माई क्वेश्चन. सो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करता हूँ यार, कि एक पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड देता हूँ आपको, ऑडियंस को, कि जितने लोग रूम में हैं, कि मैं किस बैकग्राउंड से हूँ, ताकि थोड़ा सा रिलेटेबल हो जाए. मैं रिफ्यूजी कॉलोनी से हूँ, राइट? चौल समझते हो गए आप, पुरानी दिल्ली का, और गवर्नमेंट स्कूल पास आउट हूँ, तो 43-46% हिंदी मीडियम स्कूल पास आउट हूँ. तो उसके बाद यहाँ पहुँचने के लिए मैंने दो चार जुगाड़ ढूँढे. एक जुगाड़ है कि यार जो भी कमाता हूँ उसका 10% अपने ऊपर इन्वेस्ट करता हूँ. क्यों करता हूँ? क्योंकि भूखा है और कोई रास्ता ही नहीं था, यही रास्ता है, एक सीढ़ी बाय दूसरी सीढ़ी. और उसी दौरान ये दिखा कि अगर वेल्थ क्रिएट करनी है तो नौकरी से तो नहीं होगी. इवन इफ यू आर द वन ऑफ द बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट इन द इंडस्ट्री, और आपको काफ़ी सीईओ से ज़्यादा भी सैलरी मिल रही होगी, तब भी रिटायर होके बहामास में तो नहीं जाके सेटल हो सकते, गोवा तक ही पहुँचोगे, रचित जैसा हमारा रुआब नहीं है. तो लगा यार मल्टीप्लायर, और स्टॉक मार्केट में मल्टीप्लायर के लिए बहुत ज़्यादा लक चाहिए. तो अगर लॉटरी खेलनी है तो 1000x वाली खेलते हैं, तो फिर हमें सुशील मिले. तो स्टार्टअप्स में 10%, और इस जनता को जो यहाँ की है, अगर सूरत को बनना है बैंगलोर जितना, अगर सूरत को सैस का मेगा सिटी बनना है स्टार्टअप बिजनेस का, इस रूम से 10 यूनिकॉर्न निकलने हैं, तो बाकी 200-300 लोगों को पैसे डालने पड़ेंगे, और 10 में से 7 स्टार्टअप बंद हो जाएंगे, बट जो 3 बन जाएंगे उसमें पैसे बन जाएंगे, 100% बन जाएंगे. आई एम टेलिंग यू, आई एम सिटिंग ऑन क्लोज टू 100x प्लस रिटर्न इन दिस रूम इन 3 or 4 स्टार्टअप्स इन दिस रूम. तो जो तूने बोला कि यार क्या है, वो लॉटरी के टिकट्स हैं और वो करना पड़ता है एज एन एजुकेशन. और जब आप स्टार्टअप पे पैसे डालते हो, रिटर्न के लिए नहीं डालते, वो डालते हैं उस एक्सपोजर के लिए जो आप उसको उस एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी के साथ चलने में आएगा, कि जो मैं अपनी लाइफ में नहीं कर पाया तो वो सपने शायद मैं तेरी आंखों से देख रहा हूँ. यस यस यस. तो इसलिए तेरे जैसे रुकी भी पैसे लगा दिए थे. नहीं, इसने बोला था मुझे कि मेरी तारीफ करना. सो ऑफ कोर्स आपने बहुत अच्छी बात बोली है ये.
So we must appreciate Rachit and Ivy growth. You know, हमें एक चीज सूरत के बारे में लगती है, जो लोग जानते हैं सूरत को, कि यहाँ पे जो फाउंडर्स हैं या जो भी प्रोफेशनल्स हैं वो बिजनेस माइंडसेट के हैं, उनको बिजनेस करना आता है, और यहीं के लोग जो हैं वो इतने बड़े HNIs हैं कि वो पैसे भी दे सकते हैं उनको. तो ये अपने आप में एक जगह है, डायमंड सिटी है. आप में से कितने लोगों ने स्टार्टअप पे पैसे डाले हैं किसी भी फॉर्म में, चाहे वो 5 लाख का चेक है चाहे 10 का चेक है, एक बार हाथ उठाना. एक बार आपने आसपास देखना किस किस ने उठाया. यार 2% लोगों ने हाथ उठाया इस कमरे में. मैं क्रीम मानता हूँ सूरत की इसको, तो कैसे बनेगा? आप इस सूरत को नहीं बनाओगे तो कैसे बनेगा बॉस? नहीं तो भाई मुझे लगता है देने वाले लोग बाहर लाउंज में बैठे होंगे. यहाँ नहीं, कैसी बातें कर रहा है बॉस? ये तो गलत बात है. आई डिसएग्री. नहीं बट फाउंडर्स बैठे होंगे मुझे लगता है. नहीं नहीं यार, फाउंडर से क्यों? फाउंडर को तो पैसे चाहिए. यही लोग हैं जिनको बनना है. वही मैं कह रहा हूँ, वो फाउंडर्स बैठे होंगे इसलिए हाथ खड़े नहीं करे, वो लेने वाले लोग बैठे. सारे रिस्क टेकर नहीं होते ना तेरी तरह. मेरे तरीके के लोग भी होते हैं जिनको थोड़ा सा वो डर लग रहा होता है, जिनके 2 बच्चे होते हैं, बूढ़े माँ बाप होते हैं, जो लगते हैं कि यार जीना भी है बट थोड़ा डर भी लग रहा है. तो 10-15 लाख 20 लाख तो डाल ही सकते हैं. क्या हो गया, भूल जाना. आई एम गारंटिंग यू, जो आप सीखोगे किसी भी हार्वर्ड वॉर्टन के MBA से ज्यादा सीखोगे उस जर्नी में. अगर आप ROI मतलब रिटर्न का एक्सपेक्टेशन नहीं करोगे 5 साल के लिए, 4 चेक पकड़ो, 5-5 लाख के 4 स्टार्टअप में जालो और भोलेनाथ को बोलो एक सक्सेस हो जाए एम खेल दो, ज्यादा सीखोगे. आई एम टेलिंग यू, ज्यादा सीखोगे. यस यस, हर लर्निंग की कॉस्ट होती है ऑब्वियसली. और आपकी तो MBA बॉस, MBA. नहीं, मैं उस पे आ रहा था कि स्टार्टअप में इन्वेस्ट करने की एक लर्निंग होती है यानी, और उसकी कॉस्ट होती है. आपकी लर्निंग कैसी रही स्टार्टिंग के दिनों से, फर्स्ट टाइम आप एंटर हुए और स्टार्टअप से पैसे लगाने शुरू किए, आपकी एक्सपीरियंस स्टार्टिंग पहले दिन से अच्छा है क्या? तो बहुत बार डर लगा कि ये पैसे डुबा देगा. मेरे भी क्यों आ रहे हैं, उसके पहले की बात कर रहा हूँ मैं. तो यार एक लर्निंग बताता हूँ. आई को फाउंडेड अ स्टार्टअप विद माई बेस्ट फ्रेंड. अगर इस रूम में पूछूंगा कि यार आप में से कितने लोग किसके साथ स्टार्टअप करोगे, तो आप अपना बेस्ट फ्रेंड पकड़ लोगे, कॉलेज मेट पकड़ लोगे, हस्बैंड वाइफ कर लेते हैं. सबसे बड़ी गलती होती है बॉस. अच्छा एक बात बताओ, आप में से किसी को मैं धोखा दे सकता हूँ? नहीं ना. आपका कटेगा वहाँ पे जहाँ पे आप ट्रस्ट कर रहे होगे. मेरे को तो नहीं करोगे ना, साथ वाले को करोगे, बेस्ट फ्रेंड है. मेरा कट गया था. आई वॉज पार्ट ऑफ अ स्टार्टअप विच इज नाउ अ यूनिकॉर्न. आई ओन 5% इक्विटी. एक यूनिकॉर्न की 5% इक्विटी सोचो कितनी वैल्यू होती है रचित भाई. मैथ आप कितना 40 वाले. अरे भाई 5% इक्विटी ऑफ अ यूनिकॉर्न तो इतने का कटा है यार. सामने से बोल रहा हूं सीख लो. तो पेपर वर्क के बिना कुछ नहीं करना, ये सबसे बड़ी लर्निंग है. दूसरा कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स. आप टेकी हो तो फाइनेंस वाला आदमी ढूंढ लो. अगर आप धंधे वाले आदमी हो तो टेक्नोलॉजी वाला आदमी ढूंढ लो. कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स. कोई रॉकेट साइंस नहीं है बट सबसे ज़्यादा लोग क्या होते हैं, 3 टेक्नोलॉजी के बैचमेट्स स्टार्टअप बना लेते हैं. सेल्स का पता ही नहीं है, कस्टमर एक्सपीरियंस का पता ही नहीं है. एंड वी ऑल मेड दोज मिस्टेक्स. क्या होता है, आज स्टेज पे बैठ के ज्ञान देना तो बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब आसान है ना यार, मैं बोल दिया भाई, बनाना बहुत मुश्किल है. सो मैं जब भी ऐसे फायरसाइड में चैट में होता हूँ तो मेरे क्वेश्चन 2-4 ही होते हैं. मैं चाहता हूँ कि आप लोग ज़्यादा क्वेश्चन पूछें. अगर आप में से कोई नितिन से कोई क्वेश्चन पूछना चाहता है तो प्लीज़ यू कैन रेज योर हैंड एनीवन. आप और इन्होंने बोले कुछ भी पूछ सकते हैं. मुझे लगता है कि आप ही नहीं यू कैन स्टार्ट. आई मीन आपको देख के शायद लोग बोले हाँ यस. आप इसके बाद आपके पास आते हैं. अच्छा तो इनको माइक दे दो पहले. I've already spoken last time, so any new? Yeah. हम इनको दे दो माइक देते हैं. और आप लोग कुछ भी पूछ सकते हो, ऐसा इन्होंने बोला है. हेलो हेलो, आवाज आ रही है आपकी, बोलिए. हाँ आपने बोला कि मैं अपने जो इनकम अर्न करता हूँ उसका 10% अपने ऊपर लगाता हूँ, वो मैंने रूल्स बना लिया है. आज उसका कुछ बाइफर्केशन दे दीजिए कि ये करता हूँ ये कुछ. यार स्टार्टअप में लगाता हूँ पैसे सिंपल जितनी मेरी नॉलेज होती है. पहले कोर्स करता था क्योंकि पहले एजुकेशन नहीं की हुई थी. तो आज मेरे पास 12th पास 43% वाला लड़का था, ओपन स्कूल गया था,
तो जब नौकरी करनी शुरू करी तो लगा यार आईआईटी आईएम की बहुत डिमांड है तो ठप्पे चाहिए, तो हार्वर्ड वार्टन तक गया, तो तीन मास्टर्स, चार मास्टर्स, तीन बैचलर्स है मेरे पास आज, तो वो है। और जब इतना हो गया कि जूतों चप्पल इससे चश्मे से ऊपर नहीं खर्च पाए तो फिर स्टार्टअप्स में पैसे डालने शुरू किए। दैट इज वेयर द वेल्थ इज। बेस्ट आरओआई विल कम फ्रॉम द न्यू एज कंपनीज। जिस आदमी के पास ओला का, जोमैटो का 1% होगा, इमेजिन करो उसकी वेल्थ का। अभी अमन आए हुए हैं शायद बोट के फाउंडर, इज क्रेजी। रचित आप लंदन से पढ़ के आए हो राइट, व्हाई यू आर स्टार्टिंग अप? रचित पूछ रहे हो जवाब चाहिए? वो तो बताएगा जवाब, बाद में पूछ लेंगे रचित का भी। आप आपसे सवाल जवाब कर लेते हैं अभी, तो मैंने तो जवाब दिया। सो आपका क्वेश्चन ले लेते हैं अभी। आपको समझ आपको मिल गया ना आंसर आपका? एनीबडी एल्स इफ यू हैव एनीथिंग? यस, उनको सर आप रुक ही जाओ एक बार। हाँ, मैं सेल्फ आशीष फ्रॉम जमन डायमंड्स, एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि सर अगर आप सुन रहे हैं कि सूरत में तो बहुत इजी है, हर गली नुक्कड़ पे हम लोग एंटरप्रेन्योर रहते हैं, यहाँ पर एंटरप्रेन्योर हमारे दिल में बसता है, तो हम लोग हमेशा सोचते हैं कि भाई स्टार्टअप में इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा क्या होल्ड रहेगा, कंट्रोल रहेगा, और दूसरी साइड कुछ नया धंधा करना हो, सोचो मैं डायमंड कर रहा हूँ तो टेक्सटाइल करना मेरे लिए हाथ की बात है, मैं 6 महीने में 1 साल में खड़ा कर दूंगा। सो ऑलवेज देयर इज अ जगलिंग थिंग कि एक चीज़ को एक लेवल तक स्केल अप कर पाते हैं और उसके बाद भूल जाते हैं। सो दैट्स ऑलवेज इश्यू जो हम लोग एज अ सूरती बिजनेसमैन फेस करते हैं। सो बॉस देखो, अल्टीमेटली तो स्टार्टअप भी धंधा ही है राइट, बस वो एक नया तरीका होता है, थोड़ा रिस्की तरीका होता है, रिटर्न वर्सेज रिवॉर्ड है। तो अगर आप नया तरीका अपनाओगे नहीं, दुनिया की तरह करोगे, तो आरओआई आएगा नहीं, उतना ही आएगा। तो कंफर्टेबल जोन से बाहर तो निकलना पड़ेगा दोस्त, और करना चाहिए। अगर आप नहीं करोगे इस एज में तो फिर कैसे चलेगा? सूरत तो आप ही बनाओगे यार, मैं दिल्ली से आगे तो नहीं बनाऊंगा। मैं तो सिर्फ आपको ये बता दूंगा कि मैंने क्या गलतियां की हैं। परफेक्ट है, थैंक यू सर। आई विल टू लाइक टू बी अ वेरी स्पेसिफिक पॉइंट, नॉट ऑन अ जनरल डिस्कशन नोट, इन द इंटरेस्ट ऑफ ऑडियंस। कुछ लोग कुछ क्वेश्चन पूछने से डरते हैं तो कुछ मुझे थोड़ा सा पास रख के बोलिए। या कुछ लोग क्वेश्चन पूछने से डरते हैं, इसके लिए मुझे बता देते हैं कि ये क्वेश्चन पूछ लेना राइट। सर मुझे 3 सेक्टर बताइए इंडियन इकोनॉमी के ग्रोथ स्टोरी में कि जिसमें मुझे स्टार्टअप में इन्वेस्ट करना चाहिए। 3 सेक्टर सर, रोटी कपड़ा और मकान, बस एग्जैक्टली दिस इज द आंसर। देखो बॉस, आज की रेट में 40% इंडियंस को रोटी नहीं मिलती, ना साफ पानी है। आप बताओ कि सूरत से कौन सा वाटर लेट स्टार्टअप, एक बताओ कौन सा स्टार्टअप गरीब बच्चों के एजुकेशन पे काम कर रहा है, ग्रीन टेक पे काम कर रहा है? डायमंड पे तो बहुत सारे लोग काम कर रहे होंगे, बट खाएंगे क्या उसको? अफोर्डेबल हाउसिंग कोई नहीं काम कर रहा है, कोई नहीं काम कर रहा है। आप 10 लाख में घर तो गरीब भी ले लेगा, पर आप दे ही नहीं रहे हो। जमीन की प्रॉब्लम थोड़ी ना है, मुंबई सिटी थोड़ी ना है। क्लीन टेक पे कोई काम नहीं कर रहा है। फूड वेस्टेज इतनी होती है, आज इस इवेंट में कितना फूड वेस्ट होगा इमेजिन करो। वो सेगमेंट्स पकड़ो जहां पे आप ज्यादा लोगों को टच कर सकते हो, एंड दैट्स व्हाट इट इज राइट। एनीबडी एल्स? सो माय क्वेश्चन इज, यू मेंशन्ड कि आप अपना 10% अपने पर्सनल डेवलपमेंट में इन्वेस्ट करते थे, सो इट्स रादर हिपोक्रिटिकल व्हेन आई एम सेइंग दिस हियर, बट How important do you think in the startup space is networking? Like especially in India, networking kitna zaruri hai? And like for somebody who's just starting out, unke liye what should be like the checklist of things ki ye cheezo se they have to start and that is how they have to move ahead. Achha, aap mic pakad ke rakhna, main aapko counter question puchunga. Aapki worth aapka network hai. Do you believe? Yes. Agar aapko ek business chahiye, or let's say you don't know me versus you have met me even briefly for 2 minutes, what do you think aapke chances kya hain dono cases mein se? Right, when I've met you, right ab uska ek dusra pehlu hai ki aap socho ki main ek author hu aur maine ek kitab likhi thi, aapko kya lagta hai ki Hindustan mein kitne author sach lik pate hain?
जो मैं यहाँ बोल रहा हूँ आपको लग रहा है मैं किताब पे लिख पाऊंगा? No, I don't think so. नहीं लिख पाते. तो जितना आपको नॉलेज मिलके मिलेगा उतना और किसी से नहीं मिलेगा. सो नेटवर्किंग इज द ओनली वे यू विल ग्रो. मीटिंग पीपल इज द ओनली वे यू विल ग्रो, एस्पेशली वेन यू आर यंग. दैट इज वॉट यू शुड डू. अटेंड ईच एंड एवरी स्टार्टअप इवेंट, हैकेथॉन, एनी मिक्स विल डू वंडर्स. आई कैन एक्चुअली रिटायर, आई कुड हैव रिटायर्ड 3 years बैक, बट वॉट इज द पॉइंट इफ यू डोंट गिव बैक? आई गेट अप एट 6, स्लीप एट 1. आई एम नॉट सेइंग इट्स अ हेल्दी लाइफ स्टाइल, बट यू need to make sure that you enjoy what you do. That can only happen if you find that sweet spot. That will only happen when you don't run for the job. You need to be a job giver, not seeker. और ये तो entrepreneurship का गढ़ है यार सूरत. सिर्फ एक digital switch ही तो करना है. ऐसा क्या है जो Bangalore में है जो इस room में नहीं है? इस रूम में ज्यादा बिजनेस है क्यों? मैंने आई एम टेलिंग यू, इतना ट्रैफिक जैम भी नहीं लगता है, खाना भी ठीक है. सो यू नो, ऑलराइट. सो मेनली एक चीज मैं जल्दी से बोल दूं इस पे, नेटवर्किंग की जब भी बात आती है कि बहुत सारे लोग इवेंट्स में आते हैं ना, मैं बता रहा हूँ कि 80% 60% लोगों को पता नहीं है कि नेटवर्किंग होती कैसे है. उनको लगता है इवेंट में जाके खाना पीना खा के और हाई लो करके आ जाना नेटवर्किंग है, और कार्ड का वेंडिंग मशीन बन जाओ अपने, एक छपवा लो पूरा टक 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 टक. दिस इज नॉट नेटवर्किंग एट ऑल. नेटवर्किंग का मतलब है कि वहाँ पे अपने सेंसेस खुले रखें, कुछ लोगों को आइडेंटिफाई करें पूरी भीड़ में जो आपके काम के हो सुन के, और उनसे कनेक्ट करके उनसे इवेंट के बाद कनेक्ट करो और उनके साथ चाय पियो, डिनर करो, ड्रिंक करो, जो भी करना है करो, बट तब जाके वो जान पहचान हुई और कोई काम होगा वो. अदरवाइज आपको लगता है कि आप इवेंट में आके आप सबने नेटवर्किंग कर ली तो कल से हम अपने घर, अपने घर, आप अपने घर. तो नेटवर्किंग करना बहुत ज़रूरी है. और पहले वाले सेशन में मैं बोल रहा था कि नेटवर्किंग बहुत लोगों के लिए नेटवर्किंग होती है जो वर्थ में बदलता है, और बहुत लोगों के लिए वो नॉट वर्किंग होता है. काम छोड़ छोड़ के सब आके यहाँ बैठे हैं और नॉट वर्किंग चल रही है. सो नेटवर्किंग एक आर्ट है, और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप ना कॉमन सेंस और सेंसेज अपना अप्लाई करें कि कौन लोग आपके लिए सूटेबल है, उनसे कनेक्ट करें. पूरे 300-400 लोगों से आप नहीं मिल सकते एक दिन में, राइट? तीन. व्हाट ही इज सेइंग इज प्रोफाउंड. ट्राई एंड मेक 3 गुड कनेक्शन, दैट्स इट. हो गया, आरओआई मिल गया आपको आज का. अगर 3 सही लोग आपको मिल गया जिनसे आप बाद में कनेक्टेड हो और कुछ बिजनेस सिनर्जी बैठ रही है, तो आपका आरओआई निकल गया आज इन्वेस्ट जो टाइम किया है और जो भी पैसेज खरीदे हैं आपने उसका, राइट? सो नितिन भाई, वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम बिकॉज नेक्स्ट सेशन के लिए सब कुछ अलाइंड है. एंड इट्स ऑलवेज प्लेजर टॉकिंग टू यू. और बाकी लोग आपको फॉलो करेंगे लिंक्डइन पे, और अभी बहुत सारी चीज़ें हम बात कर सकते थे बट टाइम का वो है तो अपने को टेक केयर करना पड़ेगा वरना चीज़ें वो कर जाएगी. तो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. इसलिए एंड आई होप यू पीपल एंजॉय. सो प्लीज़ आप लोग तालियां बजा सकते हैं. थैंक यू पूरी तरह से. थैंक यू सो मच. थैंक यू.